हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एक्शन रिएक्शन। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त फर्रुख मुगल। स्टिल यू डिड नॉट सब्सक्राइब माय चैनल, देन डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन फॉर लेटेस्ट अपडेट्स। सब्सक्रिप्शन के कोई चार्जेस नहीं है, इट्स फ्री एंड ऑलवेज विल बी। दिस वीडियो इज अ रिएक्शन एंड रिव्यू वीडियो ऑफ अ वीडियो एंड वीडियो नेम इज शामिर अब्बास टेकिंग रिवेंज ऑन माय किड। हाउ सैड द फाइनल मैसेज टेकन फ्रॉम द चैनल LNP दी ईगल। पहले हम देखेंगे ये वीडियो और उस पर मेरा रिएक्शन, और उसके बाद मैं दूंगा आपको शॉर्ट रिव्यू इस वीडियो के हवाले से। तो आइए चलकर देखते हैं पहले हम ये वीडियो और उस पर मेरा रिएक्शन। अस्सलाम गाइस, वालेकुम सलाम। एलएनपी द ईगल सुए कुछ छोले खाते सब। तो पहला जितने मेरे प्यारे फैंस मुझे देख रहे हैं सब नु शबी बरात मुबारक। अल्लाह पाक आपको मुबारक हो, आमीन आमीन। ਸੋਹਣੀ ਜੀ ਸਿਹਤ ਦੇਵੇ, ਹੈਲਥੀ ਲਾਈਫ ਦੇਵੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਲਦਾ ਨੂੰ, ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਲੰਬੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇਵੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਰੰਗ ਲਾਵੇ, ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇਵੇ, ਆਮੀਨ ਸੁਮਾਮੀ। ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਮੈਸੇਜ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਓਕੇ, ਸਮਝਦਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਾਫੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਫੈਨਸ ਜਿਹੜੇ ਲੋਇਲ ਫੈਨਸ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕਰਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਹੇਟਰ ਵੀ ਨੇ, ਸਿਰਫ ਸਮਝਦਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਾਫੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਸਮਝੋ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਓਕੇ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸ਼ਬੀ ਬੁਲਾ ਦੇ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਮੇਰੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਹਰਕਤ ਕਰਵਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਔਰ ਅੱਜ ਸ਼ਬੀ ਬੁਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿ ਸਲਵਾਇਆ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਧਮਕੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਡਰਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮਾਂ ਦਾ ਲਾਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜਮਿਆ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਡਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ। ਸਿਰਫ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਆਇਆ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਗੀਤਾਂ 'ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਖਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹਦੀ ਰਾਜ ਦੀ, ਲੋਹਰੀ ਬਾਂਦਰੇ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੀਕ ਹੋ ਗਈ, ਘਰ ਦਾ ਐਡਰੈਸ ਲੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਯੇ ਹੈ ਵੋ ਹੈ ਫਲਾਣਾ ਢੀਂਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਔਲਾਦ ਤੋਂ ਬੜ ਕੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ। ਸਹੀ ਬਾਤ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝਣ। ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਗੰਦਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਹੜਾ ਨਾਕਾਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਇਸਨੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਫੋਟੋ ਲਾਈ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁੱਸਾ ਆਵੇ ਔਰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਐਕਸਟਰਾ ਕੰਮ ਚੱਲਦੇ ਰਹਿਣ, ਵਿਊਜ਼ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿਣ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰਸ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿਣ। ਸਹੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਖੇਲ ਵੀ ਉਸ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਆਵੇਗਾ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦੀ ਫੋਟੋ ਲਗਾਏਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆਏਗਾ ਔਰ ਇਹ ਕੰਮ ਮੈਂ ਐਕਸਟਰਾ 2 ਦਿਨ ਇਸ ਕੋ ਫੁੱਦੂ ਬਣਾ ਕੇ ਆਵਾਮ ਕੋ ਫੁੱਦੂ ਬਣਾਊਂਗਾ। ਦੂਜੀ ਸੈਟ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਇਸਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜੋ ਮੈਨੇ ਆਪਣੀ ਲਾਸਟ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਦਿਖਾਇਆ ਤਾਂ ਸੁਣਾਇਆ ਤਾਂ ਸੋਰੀ, ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਨੇ ਇਹ ਲੀਕ ਕੀਆ, ਅਗਰ ਤੁਨੇ ਇਹ ਲੀਕ ਕੀਆ ਮੇਰੀ ਬਹਿਣ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਬਲਾ ਬਲਾ ਪਾ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕੀ ਵੀਡੀਓ ਲੀਕ ਕੀਆ ਤੋ ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਬਲਾ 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 ਜੋ ਵੀ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੀਕ ਕੀਤੀਆਂ, ਮੈਂ ਹੈ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਯਾਰਾ, ਮੈਂ ਪਰਸਨ ਜੀਤਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਲੀਕ ਕੀਤਾ। ਆਵਾਮ ਪਿੱਛੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਲੀਕ ਕਰੋ ਲੀਕ ਕਰੋ ਲੀਕ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਬ੍ਰੇਕ ਮਾਰ ਲਈ, ਮੈਂ ਚਲੋ ਇਹ ਨਾ ਬਾਅਦ ਰੱਖਣ ਆਇਆ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਬਗੈਰ ਬਣ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਲੀਕ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਸੋ ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੀਕ ਕੀਤੀ। ਅਤੇ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਰਾਜਾ ਜੀ ਕੇ ਪਾਸ ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸ਼ਾਇਦ ਇਸ ਕਰਕੇ ਰਾਜਾ ਜੀ ਲੀਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਦੂਜੀ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਰਾਜਾ ਜੀ ਦੀ ਪਰਸਨਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੀਕ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਜਿਸ ਵਕਤ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਭੈ ਚੂੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਬਹਿ ਜਾਵਾਂ? ਨਹੀਂ, ਮੈਨੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਵਤਨ ਦਾ ਨਾਂ ਡੁੱਬ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਨਾਂ ਡੁੱਬ ਜਾਵੇ। ਕਦੇ ਦੇਖੇ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਜੀ ਨੂੰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਰੋਤੇ ਹੋਏ, ਕਿਸੇ ਸੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਦੇ ਹੋਏ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਆਏ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ? ਕਦੇ ਦੇਖੇ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਨੂੰ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਿਆ, ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ, ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਨੂੰ, ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਕਦੇ ਦੇਖੇ? ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਰੋਣਾ ਪਵੇ। ਔਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਐਸਾ ਦਿਨ ਆਏਗਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਔਰ ਨਾ ਕੋਈ ਐਸਾ ਦਿਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੱਬ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਫੈਨ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਨੀਅਤ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਸਾਫ਼ ਹੈ। ਪਿਛਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਲਓ, ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਗਰੁੱਪਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਵਾਈ ਡਿਸਲਾਈਕ ਮਰਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਦੇਖ ਲਓ ਮੇਰੇ ਲੋਇਲ ਫੈਨ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਔਰ ਫਿਰ ਵੀ 13,500 ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਆਦਮੀ ਨੇ ਲਾਈਕ ਕੀਤਾ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਲਾਈਕ ਉੱਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੱਚਾ ਕਿਹੜਾ ਝੂਠਾ, ਉਸਨੇ ਲਾਈਕ ਵਾਲਾ ਬਟਨ ਹਾਈਡ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਮੈਂ ਮਸਲਾ ਇਹ ਕਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਬਹੁਤ ਇਤਨੀ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਜਾਵੇ
जहाँ पे ये बोले यार ये क्या हो गया। क्योंकि भाई जी तुम कह रहे हो कुछ बंदे कहते हैं राजा जी तुम मसला खुद हल करो, ये है वो है, लोगों को विच नहीं आना चाहिए, ये मर्द नहीं करते। तो मेरे भाइयो बात सुनो, जिस वक्त ये बंदा मेरे को आया सी और इस जिहड़ा जिहड़ा बंदा मुसलमान है उस कलमे ते यकीन करेगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैंने 30 बारे कुरान की कसम है ये बंदा जिस वक्त मैंने मैसेज करना आया सी हमजा नु, मेरे को इसने मेरे इतना तंग किया इतना सताया सिर्फ हमजा नु होश करवाने वास्ते, और उस बेचारे नु मैं भी गाला कढ़िया। फिर उसके बाद मैंने नहीं पता चलिया कि फादा की मसला बनया, ये मेरे को आया है ये कहना है अब फात की वाली उसको रोस्ट करना है, सही चंगी तरह उसको रोस्ट करना है, लाहौर में उसको जगीर करना है। तो यकीन करो मैं उस बेचारे की वीडियो बना दी, हालांकि मैं उसने बी को तो गया था परसों, उसने जो वेलकम किया मुझे इतनी जैसे मैं वेलकम किया बजाय उसने मैं रोस्ट किया, उसने फिर भी मेरी रिस्पेक्ट की थी और इस बंदे ने मैं हेल्प करने की कोशिश की थी और ये बंदा मेरे पीछे छुरियाँ मारना। सो हम तुम सोच लो मेरे वीडियो कि कहड़ा बंदा बगैरत है कहड़ा बंदा बगैरत नहीं, मैं किसी की कुछ नहीं करागा। देखो शबी बरात है रमजान है, मैं बगैरत नहीं बनना चाहता, जेड़े बंदे मेरे पीछे डिसलाइक करते हैं तय करो, मेरे पीछे जो लॉयल फैन मेरे सपोर्ट करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे अबू ने हमेशा एक ही पुत्र गल गई थी, मेरे अबू ने हमेशा पुत्र एक ही गल गई थी, थोड़ा खा लो साफ खा लो, कभी भी आसमान देख के ना थुको, वो थुक थोड़े मुँह देख रहेगा, वो थुक थोड़े मुँह देख रहेगा। मैं वो छोटा जहा बच्चा गई कि 22 साल का, मैं अलहमदुल्ला मेरे त्रै बच्चे ने, मेरे त्रै बच्चे ने समझाए। सो मैं सोशल मीडिया के इतने आया सिर्फ यह कहने वास्ते कि यह मैनू डरपोक ना समझो, मैनू यह ना समझो कि मैं कमजोर हाँ कि मैं पिछा हट रहा, मैं ये नहीं चाहता, मैं नहीं चाहता कि कोई कुछ सोशल मीडिया से ऐसा काम हो जाए, ऐसा काम हो जाए जिथे किसी की फैमिली में रोना पवे पिटना पवे। सो ब्रदर्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस वीडियो मैसेज, ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस वीडियो मैसेज कि राजी जी की कहने लगे अज तक 6 साल कहीं थोड़ा कोई ऐसी मेरी वीडियो देखी जहाँ जितना कुछ जना कर रहे हैं या जितना मैं किसी कुड़ी के उठा लम्मा पै रहे अज तक तुम नहीं देखे। अगर तुम एक वीडियो देखी है म्यूजिक दे भी पता कि सारी दुनिया म्यूजिक और ये लोग मेन पार्ट वगैरह तुम्हें पता कि सारा सारा दिन ये लोग पोर्न देखते हैं, सारा सारा दिन ये नंगी फिल्म करते हैं कुड़ियों कर रहे हैं, और ये वीडियो ये कैसे बात कर सकते हैं मेरे बारे में कि मैं लड़कियों को ये करता हूँ वो करता हूँ। अज तक कभी कोई जना की गलत हमने सुनी, अब तक मैं थाने को सोशल मीडिया इस चीज़ के बारे में रोया या माफ़ी मंगी नहीं मंगी, क्योंकि मैं अब तक अपने पाकिस्तान का नाम इस चीज़ कभी नहीं डुबाया, हमेशा पाकिस्तान का नाम ऊपर ही रखे। जो भी पाकिस्तान गया कदे कोई सिक्योरिटी नहीं रखी, मैं कल ही फिरता रहा और पूरी आवाम पीछे पीछे फिरती रही है राजा जी, क्योंकि उनको पता है कि राजा जी साढ़े नंबर वन है। लेकिन अब सोशल मीडिया से मैं यही समझा रहा है कि मेरे वीरो कि यह चीज़ समझो, यह चीज़ तुम समझो, तुम तो कहते हो इन्फॉर्मेशन लीक होगी, उसकी ये हो गया, उसकी फैमिली इन्वॉल्व होगी, क्या मैंने उसकी बहन का फोटो शो किया नहीं किया, क्या मैंने उसके फादर का फोटो शो किया नहीं किया, लास्ट वीडियो में कुछ किया उसकी इन्फॉर्मेशन क्यों लीक हुई जब उसने मेरे बेटे का फोटो लगाया, मेरे बेटे का फोटो क्यों लगाया, मैं इस वीडियो कोई गली दिखी नहीं दिखी, क्योंकि मैंने तुम पागल ना समझो, मैं कोई पागल नहीं है ना ही मेरे किसी कुत्ते ने चक मारे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। मजीद अगर मैनू किसी बंदे ने इस टॉपिक के बारे गल की या मैंने तंग किया या मेरे बच्चे की फोटो लाई या किसी बंदे ने अपलोड की फोटो वगैरह जी डर गए ने कमजोर हो गए ने, यकीन करो कि उस बंदे नाल मैं वो करवाना है या उस बंदे नाल वो होना है, मैं कुछ नहीं बोलांगा, मैं कुछ नहीं बोलांगा। ओला शेर शबे बरात अज मुस्लिम मैं ख्याल आके सबू मैसेज दे रहे कि जेड़े बंदे कहने पे वीडियो सेंड करो वीडियो सेंड करो वीडियो सेंड करो, मैंने पता कि उन्हें ही कल बंदे मैंने कहना है तुम वीडियो क्यों की थी अभी वीडियो क्यों की थी, क्योंकि मैंने ये देखा हुआ है, ये मैंने सोशल मीडिया पे देखा हुआ है, किसी बंदे ने वैसे वीडियो देखनी है तुम मैंने डायरेक्टली नीचे मैसेज करो इंस्टाग्राम पे तो तुम आके प्राइवेटली देख लो वीडियो, लेकिन सोशल मीडिया पर मैं ही वीडियो सुना, किसी बंदे ने तकनी है आके प्राइवेटली तक लो। लेकिन कुछ तटवों के लिए ये शुगर मेला होगा कि जो बंदे शुगर मेला तक कहते सोशल मीडिया से वीडियो सट्टो वीडियो सट्टो वीडियो सट्टो वीडियो सट्टो ताकि कल को नवे रोले पाए हो, मैं लगे सर बिफोर मैं नहीं चाहता कि सोशल मीडिया से सिर्फ एक मजाक मजाक की वजह तो वो काम खून खराबे हो जाए। सो शबे बरात रमजान शरीफ आ रही, सब मेरे भरावों को एक ही रिक्वेस्ट जो बंदे मेरे ऊपर फॉलो करते हैं, आई लव यू गाइज़।
जिन बंदे मेरी लास्ट वीडियो सपोर्ट किया, इन लोगों ने बहुत कोशिश की, बहुत ग्रुप्स में वीडियो को शेयर किया, नेगेटिव लाइक्स और कमेंट इसको डिलीट किया गया जिन्हें उन्होंने उठू अपलोड हुई थी, लेकिन फिर भी मेरे फैंस ने जो काम किया अल्हम्दुलिल्लाह ताला, मैं आई एम प्राउड एज अ पाकिस्तानी, आई एम प्राउड टू हैव सच लॉयल फैन जिन्हें बने मेरा साथ दिता और जिन्हें बने इस टॉपिक के बारे में गल शुरू की, जो बंदे मैंने स्टैंड अप कर लगे हैं क्यों भी करते हैं, बिकॉज छोटा बच्चा एक इनवॉल्व होया है। मैंने किसी बंदे ने उन्हें मैंने मैसेज किए ने डोंट शेयर डोंट, अगर तुमने लीक की नहीं सुने वही मैसेज जाके सुनो ना वही मैसेज जिसे वो मैंने कह रहा है कि अगर तुमने लीक की तो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा फलाना ठीक है, तो फिर मैं लीक नहीं की, मैं नहीं चाहता कि उसकी फैमिली को प्रॉब्लम पै जा, लेकिन अगर उसके अबू को देखनी है, उसको खुद देखनी है, तुम लोगों को देखनी है, सिर्फ सिंपली मुझे नीचे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके, फॉलो भी ना करो, फॉलो नो मारो बोला नीचे से मैंने मैसेज करो, फॉलो कर क्यों करना है दुनिया वैसे क्या होती है, नीचे से इंस्टाग्राम की लिंक उठे दबा के सर मैंने मैसेज करो तो तुम्हें पूरी वीडियो मिल जाएगी, क्या बात है। लेकिन मीडिया पर वीडियो नहीं लेकर होगा, मैं नहीं चाहता, अगर कोई बता रहे थे तो मैंने कहना मैं भी नहीं बता रहा चाहता, आई हैव थ्री किड्स, आई हैव फैमिली, आई रिस्पेक्ट माई फैमिली, मैं लोकल ही फैमिली रिस्पेक्ट करना, ये एक छोटा सा एक महीना में त्रा करे मैं धूप फाड़न वास्ते कि बंदे का टूटल मर जा कि मैं मीडिया से भी ला सकता, ये मैं मीडिया से भी ला सकता, लेकिन मैं नहीं बगैरत, मैं लेकिन नहीं बगैरत, इस मंथ ऑफ रमजान सब मुबारक हो, फिर रमजान शरीफ मुबारक हो, आपको भी मुबारक हो, बात ऑलमोस्ट 11 मिनट की वीडियो पाई है, समझदार बंद वास्ते वीडियो काफ़ी उसी इन्हें सारी देख ली है, तो जो बंदे इतों जा रहे हैं अल्लाह हाफिज तू निकलो, तो जो बंदे वेलकम नवे नवे आ रहे हैं, ऑलमोस्ट 2000 बंदा नवा आया, चल मैं गलत हूँ तो शायद 2000 बंदा ना आता, 2000 बंदा चला जाता, लेकिन थैंक यू सो मच इन्हें जो बंद ने सपोर्ट किया, बिग लव बिग रिस्पेक्ट, ये याद रखना राजा जी डरिया नहीं है, रमजान शरीफ है, शबे बरात है, असी मुसलमान हाँ, असी अपने नबी को मनने वाले हैं, हज़रत पाक मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को असी मनते हैं, असी अपने अल्लाह को मनते हैं, तो इस टॉपिक नू मैं दूजी तरह तुम दसन आया कि भाई प्लीज़ अगर अपनी जिंदगी तुम्हें पसंद है, अपनी फैमिली की तुम्हें एक धमकी नहीं है, मैं धमकी वाला बंदा नहीं, मैं कोई गैंगस्टर बदमाश नहीं है, या कोई मेरे यार दोस्त गैंगस्टर बदमाश नहीं है, सिर्फ एक मैसेज है कि बच्चों की फोटो ना लगाओ, बच्चों की फोटो ना लगाओ, बच्चों की फोटो ना लगा, मैंने जाना कि गेम कोई और हो, सो प्लीज गाइस बच्चों की फोटो ना, थैंक यू। वाह, तो जी फ्रेंड्स आप लोगों ने मेरे साथ देखी ये वीडियो और उसमें मेरा रिएक्शन, हम बात करेंगे आपसे इसी वीडियो के हवाले से, काफ़ी अच्छी थी और मतलब आपके उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से अपनी बात को समझाया और मतलब अपना नज़रिया रख के जो शामीर अब्बास को ये समझाना चाह रहे हैं और बाकी की आवाम को, तो बड़े अच्छे तरीके के साथ वजात के साथ इन्होंने इसमें एक्सप्लेन करके एक चीज़ को बताया, वीडियो की लेंथ काफ़ी लंबी थी, मैंने काफ़ी गौर से और ध्यान से इस वीडियो को देख रहा था और इनकी बात को सुन रहा था और काफ़ी कुछ मतलब आप कहने जानने को मिला मुझे और काफ़ी कुछ पता चला, और जो कि आप कह लें काफ़ी अच्छे अंदाज के साथ इन्होंने वीडियो बनाई है, जो कि आप कह लें कि काफ़ी तमीज़ के दायरे के साथ, और वाकई में इस वीडियो में इतनी कोई गाली गलौज तो नहीं थी, बल्कि नहीं थी एक तरह से, वरना ज़्यादातर इनकी जो वीडियोज़ होती हैं फ़नी एंटरटेनमेंट के नाम पर काफ़ी गालियों से भरपूर होती हैं, जो कि आप कह लें कि लोग फैमिली के साथ नहीं देख सकते, यानी कि साफ लफ्ज़ों में कहें कि इनका जो कॉन्टेंट होता है वो फैमिली वाला कॉन्टेंट नहीं होता, ज़ाहिर है कोई अगर किसी के सामने कोई गाली गलौज वाली वीडियो देख रहा हो कोई आ जाए तो तब भी शर्मिंदगी का बायस बनती है बात, तो लेकिन इनकी वीडियोज़ के अंदर तो शुरू से एंड तक गालियाँ ही होती हैं ज़्यादातर में, और आप कह दें कि बहुत मुश्किल होता है इस वीडियो को देखना, और जो कि मैं रिएक्शन वीडियो बनाता हूँ तो मैं भी मतलब काफ़ी एहतियात और बहुत एक तरह से आप कह लें डर डर के देख रहा होता हूँ, तो बहुत ही कम इनकी वीडियोस पे मैं रिएक्शन वीडियोस बनाता हूँ, और जो कि आप कह लें अभी जो उनका मसला चल रहा है शामीर अब्बास के साथ, तो मैंने सोचा कि मैं इनकी वीडियोज़ वगैरह सारी बनाता हूँ और शामीर की भी बना रहा हूँ, ताकि मैं पूरी बात और सारी चीज़ों को ध्यान से और गौर से समझ सकूँ और देख सकूँ, मैं किसी भी दोनों में से सपोर्ट नहीं कर रहा दोनों में से किसी एक को भी, और जो कि बस मैं सिर्फ जानना चाह रहा था हकीकत, और जो कि आप कह लें कि यह कि दोनों में से अगर किसी एक को भी सपोर्ट किया जाए तो बाद में लोगों की दोस्तियां हो ही जाती हैं, और फिर यह कि बंदा ही बुरा बनता है जो सपोर्ट कर रहा होता है और जो उनके हक में बात कर रहा होता है, कोई एक दो दिन की कहानी नहीं, काफ़ी सालों से मैं भी देखता पा रहा हूँ और चलता आ रहा है, बस मैं ये कहूँ कि अगर लोगों की लड़ाई झगड़े वगैरह जो कुछ भी होते हैं तो उनको आप कह लें रियल ही रखें और अपने तक ही रखें, फैमिली तक मत जाएँ, और ये ना हो कि
एक दो हफ्ते की कहानी होती है, कुछ महीनों की कहानी होती है, फिर बाद में जब मिलते हैं साथ घूम फिर रहे होते हैं, खा पी रहे होते हैं, वीडियोस बना रहे होते हैं, तो किस बात की लड़ाई, किस बात का मसला मसाइल? तो ये सिर्फ आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए चीज़ें होती हैं। अगर ये वाकई में रियल है तो उसे रियल रखा जाए, क्योंकि ये होता है कि लाइक मिलते हैं, कमेंट्स मिलते हैं और सब्सक्राइबर मिलते हैं, व्यूज़ मिलते हैं और काफ़ी अर्निंग हो जाती है दोनों पार्टियों की तरफ से। सेम होता है, सब्सक्राइबर तेज़ी से बढ़ते हैं और लोग मतलब व्यू होती है, वीडियोस वायरल होती हैं, ट्रेंडिंग में जाती है, दोनों का फ़ायदा होता है। दोनों पार्टियां इस तरह से लड़ाई झगड़े करती आ रही हैं कई सालों से। मैं दोनों की बात नहीं कर रहा, बाकी लोगों की बात कर रहा हूँ। तो फिर ये होता है कि फिर कुछ भी नहीं होता, नतीजा दोनों को ही फ़ायदा होता है, आवाम बेवकूफ़ बन जाती है, जो कि आप कह रहे हैं कि वो समझिए वाकई में इस तरह का कुछ हो रहा है। तो मैं ये कहूँगा कि जो कुछ भी रियल रखें अपने तक रखें और लंबा चलाएँ, ताकि पता चले कि वाकई में कोई चीज़ है। और जो है लड़ाई झगड़े करें तो अपनी लिमिट तक रखें, ये नहीं कि आप पर्सनल हो, वाकई में बहुत अच्छी वीडियो बनाइए कि बच्चों तक, फैमिली तक इस तरह की चीज़ों में नहीं जाना चाहिए। और LNP ने वीडियो वगैरह रिलीज़ नहीं करी शाहमीर अब्बास की, जो वो कह रहे हैं कि जो कि वो चाहें तो कर सकते हैं, तो बहुत अच्छी बातें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो है लड़ाई झगड़े जो पढ़ाने से और काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हैं और मसले मसाइल का सबब बनते हैं। तो यह है कि रमज़ान भी आ रहा है जैसे कि, और शब बरात का भी उन्होंने जिक्र किया, तो इस चीज़ को मतलब आप कहने के ध्यान में रखना चाहिए कि एज़ अ मुस्लिम के तौर पर भी रमज़ान में तो शैतान तक कैद हो जाता है, और हम तो इंसान हैं, तो जो है हम लोगों नहीं करना चाहिए इस तरह के लड़ाई झगड़े और नफ़रत को प्रमोट नहीं करना चाहिए। और मैं ये कहूँगा कि जो है बस जो है जो कुछ भी इनके बीच है सॉर्ट आउट हो जाए तो अच्छी बात है। और बनिस्बत ये है कि जो भी अगर रखना चाहते हैं, अगर ये लंबा भी रखना चाहते हैं तो रखें, लेकिन जो है ये चीज़ का ध्यान रहे कि आवाम बेवकूफ़ बनती है और कुछ भी नहीं होता, क्योंकि बाद में ये सब कुछ कह देते हैं, ड्रामा हो रहा था, मजाक हो रहा था, प्रैंक हो रहा था, तो ये सब बेवकूफ़ बनाने वाली चीज़ें होती हैं, जो कि आवाम को भी मैं तो कहूँगा कि नहीं देखना चाहिए। लेकिन खैर, नॉलेज के लिए, जानने के लिए तो लोग वीडियोस देख रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। मैंने भी सिर्फ किसी को सपोर्ट नहीं कर रहा, एज अ नॉलेज और जानने के लिए कि क्या चल रहा है इन दोनों के बीच, मैं दोनों पार्टियों की वीडियोस देख रहा हूँ और उस पर रिएक्शन वीडियोस बना रहा हूँ। जो कि ये काफ़ी अच्छी वीडियो थी, इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके के साथ एक्सप्लेन करके अपनी बात और अपने नज़रिए को वाजे करके बयान किया है, जो कि मतलब अच्छी बात है और बड़े अच्छे अंदाज के साथ किया है। तो जी फ्रेंड्स, आप लोगों ने मेरे साथ देखी ये वीडियो और मेरा रिएक्शन, और उसके बाद मैंने दिया आपको शॉर्ट रिव्यू इस वीडियो के हवाले से। इफ़ यू हैव एनी सजेशन डू शेयर विद मी, आई विल बी एक्सट्रीमली वेटिंग फॉर योर प्रीशियस ओपिनियंस, एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक, कमेंट एंड शेयर माई वीडियो। सी यू नेक्स्ट वीडियो, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।